ये जो आप देख रहे हैं ये रांची का रेलवे स्टेशन का पूजा पंडाल है। आज षष्ठी का दिन है यानी 28 सितंबर है और यहाँ पे जो बड़ा सा हनुमान जी इस पंडाल में बना था वो कल तेज हवा में और बारिश में गिर चुका है। हालांकि इसे तुरंत ठीक किया जा रहा है, पेंट वगैरह किए जा रहे हैं और जल्द ही आपको फिर से ये हनुमान जी यहीं खड़े दिखेंगे और साथ ही साथ लेज़र शो भी दिखाया जाएगा। पर फिलहाल अभी आप देख सकते हैं कि कल तेज आंधी के कारण ये पूरी तरह से टूट चुका है।